Okay बच्चों, now we are going to discuss the new topic of sound, that is the reflection of sound. So हम लोग डिटेल में डिस्कशन करते हैं कि रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड होता क्या है। बच्चों आप क्लास 8th में आप रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में पढ़ के आए हो। आप 8th क्लास में आप जानते हो लाइट का रिफ्लेक्शंस, वहां पर लॉ ऑफ रिफ्लेक्शंस बहुत कुछ पढ़े होंगे। सो ऑल द थिंग्स दैट वी आर डिस्कस्ड कहां पे, लाइट में हम लोग डिस्कस करते हैं बेटा, वही डिस्कस हम लोग यहां पर रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड करेंगे। बिकॉज लाइट इज ऑल्सो अ वेव, लाइट इज ऑल्सो अ वेव ना बेटा। अलग बात है कि लाइट इज अ टाइप ऑफ, क्या होता है वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। देयर इज नो कह सकते हो कि मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होता है लाइट को प्रोपोगेट करने के लिए। बट ये क्या है, साउंड वेव क्या होता है बेटा कि साउंड वेव को मीडियम की रिक्वायरमेंट होता है प्रोपोगेट करने के लिए एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन, बिकॉज इट इज अ मैकेनिकल वेव। सो बेसिक डिफरेंस लाइट वेव और मैकेनिकल वेव में है, बट है तो दोनों वेव। यदि दोनों वेव है तो क्या होगा बेटा, एक इंसिडेंट तो होगा, एक इंसिडेंस जहां पर हम लोग वहां पर लाइट में इंसिडेंस रे मान के चलते थे, तो यहां से वेव होगा तो इंसिडेंस वेव कह सकते हैं। सो इंसिडेंस वेव यदि किसी भी सरफेस से स्ट्राइक करेगा तो स्ट्राइक करने के बाद क्या पॉसिबिलिटी बन सकता है कि वह कम बैक उस मीडियम में आए। सो दिस प्रोसेस इज नोन एज रिफ्लेक्शन। नाउ यू कैन सी ओवर हियर कि रिफ्लेक्शंस को हम क्या कहेंगे, कैसे डिफाइन करेंगे। यू कैन सी ओवर हियर बेटा। सो व्हेन अ साउंड वेव ट्रेवलिंग इन अ मीडियम bounces back to the same medium after striking the sound medium, reflection of sound wave is said to take place. क्या कह रहा है बेटा, एक्चुअल में ये यही कह रहा है कि लेट सपोज यदि अपने पास ये सरफेस है, लेट सपोज दिस इज द सरफेस, मान लिए कि यह अपने पास एक सरफेस था। अब इस सरफेस पे क्या होगा बेटा कि कोई साउंड वेव आ रहा है। यदि कोई भी साउंड वेव आ रहा है, लेट सपोज कि साउंड वेव यहां से आया, यहां से, दिस इज द इंसिडेंस साउंड वेव, लेट सपोज कि इंसिडेंस है ये, ठीक है, ये इंसिडेंस साउंड वेव है। तो क्या होगा, यहां से इंसिडेंस वेव इसको मान लो, तो क्या होगा, जैसे ही यहां पर इंसिडेंस साउंड वेव यहां पर स्ट्राइक करेगा, यहां पर इस पॉइंट पे स्ट्राइक किया, तो स्ट्राइक करने के बाद क्या होता है बेटा कि यह रिफ्लेक्ट करेगा यहां से, ये यहां से लेट सपोज कि इस डायरेक्शंस में रिफ्लेक्ट करेगा, लेट सपोज कि इस डायरेक्शंस में रिफ्लेक्ट करेगा। तो क्या देखे हमने कि सेम मीडियम है। यदि लेट सपोज कि इसको हम मीडियम 1 मीडियम 2 के नाम दे यहां पर, कि लेट सपोज कि यह मीडियम 1 है, यह मीडियम 1 है, ठीक है। तो सेम मीडियम में लाइट क्या हो गया कि कम बैक हो गया। सो दिस प्रोसेस इज नोन एज रिफ्लेक्शंस ऑफ वेव, दिस प्रोसेस इज नोन एज रिफ्लेक्शन ऑफ वेव। इतना तक क्लियर हुआ सबको। पहले तो समझ जाओ कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, फिर लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पे जाएंगे। यदि आप एक बार लाइट को रिमेंबर करो तो वहां पर भी तो इंसिडेंस रे आता था, किसी पॉइंट पर किसी सरफेस पर स्ट्राइक करता था, स्ट्राइक करने के बाद क्या होता था बेटा, सेम मीडियम में लौट जाता था। सो दिस प्रोसेस इज नोन एज व्हाट, रिफ्लेक्शन। एंड इफ दिस इज, ये जो है साउंड वेव की तरह, साउंड वेव से हो रहा है, तो हम लोग कहेंगे ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव थ्रू अ सरफेस। क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत? ये बहुत ही बेसिक चीज है कि साउंड वेव का रिफ्लेक्शन क्या होता है। अब समझ गए साउंड वेव का डिफिनेशन, समझ गए कि रिफ्लेक्शंस क्या है। नाउ मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट। द रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव इज सिमिलर टू व्हाट, सिमिलर टू बाउंसिंग बैक अ रबर बॉल आफ्टर स्ट्राइकिंग अ वॉल और सरफेस ऑफ फ्लोर। क्या हुआ बेटा कि लेट सपोज कि अपने पास एक सरफेस था, एक रबर बॉल को लेते हो, आप बचपन में बहुत ही ये काम करते हो, क्या करते हो, ऐसे उस बॉल को मारते हो, टप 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 के क्या होता है कि एक बार यहां से गया, तो यहां से गया, ये हिट करता है, फिर ये कुछ हाइट पे चला जाता है, फिर यहां पाया, फिर ये कुछ हाइट पे जाता है। तो ये एक बार फेंकने के बाद ऐसे कई बार धीरे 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 क्या होता है, वो स्लोली जो है बेटा वो रेस्ट कंडीशन में आ जाता है। सो हम लोग क्या कह सकते हैं, जिस मीडियम से उसको थ्रो किए थे उसी मीडियम में कम बैक हो गया ना। सो दैट्स व्हाई इट्स अ सिमिलर टू व्हाट, बाउंसिंग बैक इन द सेम मीडियम, किसके द्वारा, रबर बॉल के द्वारा। क्लियर है यहां तक? नाउ यू कैन सी ओवर हियर बेटा, ये डायग्राम
देखो, और क्लियर यहां से पता चल रहा है कि अपने पास कोई एक सरफेस है, हार्ड सरफेस है, मान के चलो ले लिए, प्लाईवुड मान लिए ये, ठीक है। नाउ यू कैन सी ओवर हियर कि यहां से एक साउंड वेव जो स्टॉप वॉच था, ये स्टॉप वॉच, इनसे कुछ निकल रहा था, साउंड जो निकल रहा था, इसके थ्रू साउंड वेव ट्रेवल किया, लेट सपोज यहां पर गया, जो एक कार्डबोर्ड ट्यूब देख रहे हो बेटा, इसे होकर के साउंड गया, और यहां पर साउंड वेव इस सरफेस पे यहां पर क्या होता है, स्ट्राइक कर रहा है, और स्ट्राइक करने के बाद ये सेम कार्डबोर्ड के थ्रू क्या होता है, इस सेम, मतलब ये कार्डबोर्ड नहीं है, एक अनदर कार्डबोर्ड सेम मीडियम में क्या हो रहा है कि वह अगेन कम बैक हो रहा है। नाउ यू कैन सी ओवर हियर, एक लिसनर है, वो लिसनर क्या करता है, जो साउंड यहां से स्टॉप वॉच से निकला, टक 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 की जो आवाज निकलता है, वो टक टक की आवाज क्या हुआ बेटा, यहां पर कोलाइड किया और यू कैन स्ट्राइक किया, और स्ट्राइक करने के बाद इस पर्सन को यहां पर सुनाई पड़ा। क्लियर है? सो क्या देखें हमने, तो इस डायरेक्शंस में साउंड प्रोपगेट किया था ना। यदि यह मीडियम नहीं होता बेटा, तो यह साउंड क्या होता, इस डायरेक्शन में प्रोपगेट कर जाता। बिकॉज ऑफ दिस मीडियम क्या हुआ कि साउंड यहां पर स्ट्राइक किया, और स्ट्राइक करने के बाद वह उसी मीडियम में क्या हो गया, रिटर्न हो गया। सो यू कैन सी ओवर हियर, इसी चीज को लाइट से बेटा यदि रिलेट करो, तो ये क्या होता था, इंसिडेंस रे होता था, ये रिफ्लेक्टेड रे होता था, और यहां पर एक नॉर्मल जो हम डालते थे, यू कैन सी ओवर हियर, दिस इज द सॉफ्ट वुड। सो ये क्या होता था, एंगल मेड बाय द इंसिडेंस रे एंड नॉर्मल इज नोन एज एंगल ऑफ इंसिडेंस, लाइट में जो हम लोग कहते थे, एंड द सिमिलर वे हियर the angle made by the incidence wave and normal, and this wave is sound wave, so the angle made by this sound wave and normal is known as angle of incidence, and the angle made by the reflected sound wave with किसके साथ बेटा, नॉर्मल के साथ, इज नोन एज एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। सो यहां पर हम देखते हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या रिलेशन होगा, तो आप लाइट चैप्टर से तो जान ही रहे हो, वही रिलेशन यहां पे भी होगा। सो यू कैन सी ओवर हियर, जस्ट लाइक लाइट, साउंड इज रिफ्लेक्टेड बाय द सॉलिड एंड लिक्विड सरफेस। लाइट भी क्या होता है बेटा कि वह किसी सॉलिड से रिफ्लेक्ट करता है, सो हम कह सकते हैं यस इट इज सिमिलर टू लाइट वेव। क्लियर है? नाउ यू कैन सी ओवर हियर, the reflections of sound wave obeys the law of reflections। क्या कर रहा है, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शंस को ओबे करता है साउंड वेव। क्लियर है? the laws of reflections of sound wave are as follows। क्या होता है, you can see over here, the first thing, जो इंसिडेंट एंगल है बेटा, that should be equal to what, reflected angle। The incident angle should be equal to what, reflected angle। इतना क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत? Now you can see over here कि the incident directions of sound, reflected directions of sound and the normal to the point of incidence all lie in the same plane। इतना क्लियर है सबको? जो आपने लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन बेटा लाइट में पढ़ के आए थे, वही सेम एज इट इज वैलिड है। यहां पर क्या चीज कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और यहां पर द इंसिडेंट डायरेक्शन ऑफ साउंड और रिफ्लेक्टेड, मतलब इंसिडेंस रे हम लोग जो बोलते थे कि इंसिडेंस रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड नॉर्मल, जो उस सरफेस पे जहां स्ट्राइकिंग पॉइंट था वहां पर, ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करता है। हम लोग बात किए थे किसमें, क्लास 8 के लाइट चैप्टर में। उसी तरफ बेटा यहां पे भी कह सकते हैं कि इंसिडेंट डायरेक्शंस ऑफ साउंड वेव, जो डायरेक्शंस हमने दिखाया था कि यहां पर यू कैन सी ओवर हियर कि ये जो दिखाए थे कि यहां से जो इंसिडेंट हो रहा था, ये दिखाए थे ना, ये जो इंसिडेंट रे था, इंसिडेंट, और यहां से जो ये स्ट्राइक किया यहां पर, यहां से जो ये रिफ्लेक्टेड है बेटा, ये जो हम क्या कहते हैं इसको, रिफ्लेक्टेड जो है, एंड दिस लेट सपोज दिस इज द पॉइंट P, तो ये इसी प्लेन पे बेटा, ये तीनों एक ही प्लेन पे लाई कर रहा है। क्लियर है यहां पर सबको कि जो इंसिडेंट होगा और जो रिफ्लेक्टेड होगा और जो ये नॉर्मल यहां पर है, लेट सपोज यहां पर यदि आप नॉर्मल कंसिडर कर लो, किसको नॉर्मल,
लेट सपोज कि ये हमारे पास नॉर्मल है, ये नॉर्मल, तो ये क्या होगा, ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करता है। क्लियर है यहां तक, किसी को कोई दिक्कत, समझ गए? सो दीज टू लॉ, ये जो दो लॉज है हमने कहां पे पढ़े थे, लाइट में पढ़े थे, तो वही लॉज यहां पर भी वैलिड है बेटा। तो यहां पर क्या होगा, ये जो एंगल इंसिडेंस बनाएगा आई और ये जो एंगल बनाएगा आर, सो क्या होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस शुड बी इक्वल टू व्हाट, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शंस। क्लियर है? सो ये दो लॉ जो हमने लाइट में पढ़े थे वो यहां पर भी वैलिड है। क्लियर है? चलो मूव करते हैं अपन इसी से रिलेटेड बेटा इको। क्या करते हैं, एको जो आप लोग पढ़ते हैं कि एको क्या है, एक्चुअल में ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड पे बेस्ड होता है। आप यदि कभी भी जाते हैं, आप देखते होंगे, यदि आप एक विलेज एरिया की बात करें बेटा, जहां पर डेंसिटी काफी ज्यादा होता है, आप एक बार बोलते हैं हेलो तो क्या होता है, हेलो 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 हेलो। एक बार बोलते हैं आप हेलो तो वहां से आपको 2-3 बार सुनने को मिलता है। आप बोलते हो हेलो, उधर से क्या बोलता है, हेलो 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 हेलो। आप क्या बोल रहे हो, हेलो एक बार, तो उधर से 3 बार आ रहा है आपको सुनने के लिए, क्या चीज, रिफ्लेक्ट, आपको एक रिफ्लेक्टेड साउंड सुनने को मिल रहा है, हेलो हेलो हेलो। ठीक है? सो बेटा एको जो होता है वो क्या होता है, यू कैन सी ओवर हियर कि एको इज द रिपीटेशन ऑफ साउंड। जो आपने अभी तुरंत हम दिखाए थे हेलो, तो क्या हुआ, आप जो रिवर्स में आप सुन रहे हैं हेलो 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 3 बार, जस्ट इमीडिएटली, ऐसा नहीं कि आप हेलो अभी बोल दिए बेटा 1 घंटा के बाद सुन रहे हो आप हेलो हेलो हेलो, नहीं, जस्ट इमीडिएटली आप सुनते हैं क्या चीज, कि जो आपने बोला उसी का रिपीटेशंस। ओके, सो यू कैन सी ओवर हियर echo is a repetition of sound, echo is a repetition of sound due to the reflection of original sound, due to the reflection of original sound। आपने जो हेलो बोला था वही वॉइस तो क्या हुआ, जस्ट इमीडिएटली किसी न किसी सरफेस से स्ट्राइक किया और जस्ट आपके बोलने के बाद आप क्या सुनते हैं, हेलो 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 हेलो। क्लियर है? सो यू कैन सी ओवर हियर ओरिजिनल साउंड बाय लार्ज एंड हार्ड ऑब्स्टेकल्स। क्या होता है, एक लार्ज ऑब्स्टेकल या एक कोई लार्ज ऑब्स्टेकल ले ले, कोई हार्ड ऑब्स्टेकल ले ले, तो क्या होता है, जब हम बोलते हैं हेलो तो उनसे वह स्ट्राइक करता है साउंड वेव, और स्ट्राइक करने के बाद सेम मीडियम में बेटा रिटर्न होता है, और उसी को हम जो सुनते हैं हेलो बोले, हेलो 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 हेलो, दैट इज व्हाट, इको। सो रिपीटेशन ऑफ साउंड, साउंड की क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है ओरिजिनल साउंड का, दैट इज एको। क्लियर है? नाउ यू कैन सी ओवर हियर, ये डायग्राम से क्लियर हुआ है। देखो बेटा ये क्या हुआ, ये कुछ बोला, कुछ वॉइस निकला यहां से, ये गया यहां पर इस मीडियम से स्ट्राइक किया और कम बैक हो गया सेम मीडियम में, कम बैक हो गया सेम मीडियम में। तो इस पर्सन को क्या हुआ, उसी वॉइस को अगेन एक बार ये सुन पाया, उसी वॉइस को फिर से सुन पाया। लाइक यदि लेट सपोज कि ये हेलो बोला होगा, हेलो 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 जो सुन रहा है, यही क्या है बेटा, एको। क्लियर है? सो ये क्या हुआ, एक सर्टेन डिस्टेंस यहां से चला, लेट सपोज दिस इज डी, और डी डिस्टेंस अगेन ये वॉइस क्या हुआ, ये जो साउंड है ये ट्रेवल किया। क्लियर है? सो हम देखेंगे यहां पर एक और बात करें आपको बेटा कि क्या कुछ कंडीशंस है, क्या एवरीवेयर हम एको सुन सकते हैं? नहीं, हम एवरीवेयर नहीं सुन सकते। एक तो कंडीशन ये हो जाता है बेटा कि यदि हम एक बार बोले जो दूसरे साउंड आ रहा है तो उनके बीच में कितनी सेकंड की गैप होनी चाहिए ताकि आप दूसरे वॉइस को भी सेंस कर पाओ ना। ऐसा तो नहीं हुआ कि एक साथ कई सारा वॉइस आएगा तो कैसे डिस्टिंग्विश होगा या फिर कैसे सेंस कर पाओगे कि यस हेलो बोले हेलो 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 हेलो। क्लियर? तो कुछ ना कुछ एक हेलो से दूसरे हेलो के बीच में कुछ गैप है, तो हमारा जो ब्रेन सेंस कर पाता है साउंड को वह कितनी सेकंड में कर पाता है, तो हम आपको दिखाएंगे। सो कंडीशन फॉर द प्रोड्यूशन ऑफ एको, क्या कंडीशन है हम देखते हैं कि कब हम एको को सुन पाते हैं। नाउ यू कैन सी ओवर हियर द टाइम गैप बिटवीन ओरिजिनल साउंड एंड रिफ्लेक्टेड साउंड इज हाउ मच बेटा, क्या होनी चाहिए, पहला कंडीशन तो होना चाहिए कि ओरिजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेड साउंड में तो टाइम गैप होना ही होना चाहिए।
ऐसा तो नहीं है कि रिफ्लेक्टेड साउंड और टाइम जो आप ओरिजिनल साउंड बोल रहे हो उसमें कुछ गैप नहीं है, वो तो होना ही होना चाहिए। द टाइम ट्रेवल इज इक्वल टू 0.1 सेकेंड इज नोन एज परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग। परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग बेटा ये वही टाइम है जिस टाइम में यदि आपने कुछ बोला और उतना टाइम के बाद यदि कोई दूसरा साउंड आ रहा है तो आपका ब्रेन पूरी और आपका जो ईयर है वह ईयर क्लियरली उस चीज को सेंस कर पा रहा है और उस चीज को कैच कर पा रहा है। यस, हेलो बोले तो एक हेलो से दूसरे हेलो के बीच में 0.1 सेकंड का गैप था, इसलिए वो क्लियरली आप उस वॉइस को सुन पा रहे हैं। सो आपके ईयर जिस साउंड को कैच करता है उसको सुनता है, तो इसका मतलब है कि वह कितनी होनी चाहिए, वो टाइम कौन सी होता है बेटा, ये स्टैंडर्ड टाइम है, ये आप यहां पर दिमाग में रखो 0.1 सेकेंड। क्लियर है? यू कैन सी ओवर हियर द डिस्टेंस बिटवीन द सोर्स ऑफ साउंड एंड ऑब्स्टेकल, क्या मान लेते हैं, और क्या होता है तीसरा जो है किस पर डिपेंडेंसी होता है, वो डिस्टेंस बिटवीन सोर्स एंड ऑब्स्टेकल में भी तो होनी चाहिए कि कितना डिस्टेंस पे वो है सोर्स जहां से साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। उस बात पे भी कहीं ना कहीं ये एको डिपेंड करता है कि क्या एको हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। हम लोग सब कुछ देखते हैं। नाउ यू कैन सी ओवर हियर दस द मिनिमम डिस्टेंस, कितनी मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए बिटवीन द ऑब्जर्वर एंड द ऑब्स्टेकल फॉर द एको टू बी हियर्ड क्लियरली शुड बी इक्वल टू 17.2 मीटर। क्या होता है बेटा 17.2 मीटर। आपको कैसे ये निकालता है, यू कैन सी ओवर हियर। लेट सपोज बेटा दिस इज द सोर्स ऑफ साउंड, दिस इज द सोर्स ऑफ साउंड जहां से ये साउंड प्रोड्यूस हो रहा, और यू कैन से दिस इज द सेंडर, दिस इज द सेंडर, और यहीं पर क्या है रिसीवर भी है। यह एक सर्टेन डिस्टेंस ट्रेवल किया बेटा, और यहां पर एक ऑब्स्टेकल से एक ऑब्जेक्ट से ये क्या हुआ स्ट्राइक किया और उसी मीडियम में फिर से कम बैक हो गया। तो लेट सपोज बेटा यदि यहां से डिस्टेंस d था, यहां से डिस्टेंस d था, ये d डिस्टेंस के ट्रेवल किया, और लेट सपोज आप जानते हो कि ये टाइम किस टाइम में यदि एको की बात करें, सो दिस t शुड बी इक्वल टू 0.1 सेकेंड ना। 0.1 सेकेंड में इस वॉइस को ये पर्सन क्लियरली सुन पाएगा। ठीक है, सो यहां पर यू नो कि स्पीड ऑफ साउंड जो होता है, स्पीड ऑफ साउंड बेटा, स्पीड ऑफ साउंड इन एयर कितना होता है, यदि बात करें 343 मीटर पर सेकेंड ना। सो यहां पर नाउ यू हैव ए स्पीड, यू हैव अ टाइम। सो बच्चों यहां से इजिली आप कैलकुलेट कर सकते हो द मिनिमम डिस्टेंस दैट इज रिक्वायर्ड फॉर द एको। यहां तक क्लियर? सो यहां से द डिस्टेंस क्रिएट मतलब कैलकुलेट करना चाहोगे तो क्या कर पाओगे बेटा, यहां देखो मीटर पर सेकेंड है, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड हम लिख देते हैं मल्टीप्लाइड विथ टाइम। यदि इसको मल्टीप्लाई करोगे 342 मल्टीप्लाइड बाय 0.1, टेल मी कितना होगा। सो यहां से यदि इसको करोगे तो 34.2 मीटर हुआ ना बेटा। सो ये डिस्टेंस कितना है, d का वैल्यू है 34.2। टेल मी बेटा यदि एको की बात करें तो d डिस्टेंस ट्रेवल करता है कि 2d डिस्टेंस ट्रेवल करता है साउंड वेव। ये क्या होता है, d डिस्टेंस तो यहां से यहां तक ट्रेवल करता है ना बेटा। एको के लिए यही सेंडर है, यही रिसीवर है, तो साउंड यहां से यहां पहले ट्रेवल किया, फिर यहां स्ट्राइक किया, फिर स्ट्राइक के बाद ये कम बैक हुआ उसी मीडियम में। यदि डी डिस्टेंस या इनिशियली ट्रेवल किया तो बाद में भी स्ट्राइक के बाद भी तो डी डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है ना। सो डी प्लस डी इज इक्वल टू 2d। सो मिनिमम डिस्टेंस यहां से यदि क्लियर करोगे निकालने के लिए तो क्या निकालोगे, d बाय 2। यदि d बाय 2 निकालोगे बेटा, यदि 2 से इसको सब मतलब डिवाइड कर दो तो यू विल गेट कितना 17.1 मीटर इतनी। सो यहां पर 17.2 है बेटा, तो 17 पॉइंट आप लेट सपोज 2 और 1 अप्रोक्सीमेट ले सकते हैं, क्योंकि साउंड के स्पीड का थोड़ा इधर उधर यदि कर ले तो हम 342, आप यहां पर 343 ले लीजिए, 343, हमने 42 लिख दिया बेटा, 43। सो ये क्या होगा 3 हो जाएगा। सो यहां पर
1.5 के करीब आ रहा होगा। ओके, सो 2 से डिवाइड करोगे तो अप्रोक्सीमेटली 17 पॉइंट हम लोग क्या बोल देते हैं, 2 मीटर बोलते हैं। क्लियर है यहां तक, किसी को कोई दिक्कत? तो मिनिमम वो क्या डिस्टेंस होगा जिसपे हम एको को सुन पाएंगे क्लियरली, वो कितना होता है बेटा, 17.2। क्लियर है यहां तक, किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलो मूव करते हैं नेक्स्ट पे। नाउ नेचर ऑफ ऑब्स्टेकल, यह डिपेंड करता है कि एको प्रोड्यूस करने के लिए जिस मटेरियल से या जिस सरफेस से या जिस ऑब्स्टेकल से बेटा ये स्ट्राइक कर रहा है, उसके नेचर पे भी डिपेंड करता है कि वह सॉफ्ट है कि हार्ड है। यदि वो नेचर, लेट सपोज कि नेचर में हार्ड है, तो वह क्लियरली यानी कि बाउंसिंग बैक जो होगा वो बहुत ही क्लियर वे में हो पाएगा। ठीक है, सो क्लियर वे में होगा तो हम लोग इजिली जो है क्या कर सकते हैं कि एको को सुन पाते हैं। लेट सपोज कि बेटा यदि वह सॉफ्ट होगा तो बाउंसिंग बैक जो होगा साउंड वेव का, वह उतना अच्छा नहीं हो पाएगा जितना कि प्रीवियस केस में हार्ड सरफेस से हो रहा था। इतना क्लियर है? सो दैट्स व्हाई इट्स आल्सो डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ ऑब्स्टेकल। क्लियर है? चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। फॉर द फॉर्मेशन ऑफ एन एको, यदि किसी भी एको को आप सुनना चाहते हैं तो कैसे एको बनता है? सो फॉर द फॉर्मेशन ऑफ एको, द रिफ्लेक्टिंग सरफेस और द ऑब्स्टेकल मस्ट बी रिजिड। हमने अभी जस्ट आपको बताया मस्ट बी रिजिड सच एज बिल्डिंग जैसे क्या होता है, एक बिल्डिंग क्या होता है, पूरी रिजिड होता है, हिल और क्लिफ। क्लियर है बेटा? क्यों, किस तरह से सोर्स पे ये नेचर ऑफ ऑब्स्टेकल पे डिपेंड किया? हमने बताया ना कि यदि सॉफ्ट हो जाएगा तो जो वहां से जो साउंड वेव स्ट्राइक कर रहा है वो उसी मीडियम में, समझ रहे हो, उस स्पीड के साथ जो हम एक उम्मीद कर रहे थे कि आए, वो नहीं हो पाया। क्लियर है? सो यू कैन सी ओवर हियर कि दिस डिपेंड्स अपॉन नेचर ऑफ ऑब्स्टेकल आल्सो। नाउ साइज ऑफ ऑब्स्टेकल आल्सो। साइज क्या है? जिस मीडियम के साथ वेव स्ट्राइक कर रहा है, लेट सपोज कि बेटा हमने एक बहुत ही ऑब्स्टेकल बहुत ही छोटा ले लिए, बहुत ही छोटा। अब जब साउंड वेव यहां से प्रोपगेट कर रहा है, इससे स्ट्राइक करेगा तो बहुत ही, चूंकि साइज इसका बहुत ही डायमेंशन बहुत छोटा है, तो क्या होगा यहां पर लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन उतना अच्छा से वैलिड नहीं हो पाएगा। लेट सपोज कि एक छोटा सा एग्जांपल लेकर के आपको समझाते हैं कि 100 मान के चलो साउंड वेव यहां से निकला, 100 साउंड वेव यहां से निकला, और यदि आपने मान के चलो साइज इतना ही लिए हो ऑब्स्टेकल का, बेटा क्या होगा, इसके फ्रंट में जो इसी का डायरेक्शंस में आएगा, ये देखो यहां तो ये स्ट्राइक करेगा, और स्ट्राइक करने के बाद ये वेव कम बैक हो जाएगा इसी मीडियम में, ये तो कम बैक हो जाएगा, बट ये वेव क्या होगा बेटा, ये तो पास कर जाएगा ना, ये पास कर जाएगा, ये तो चला गया। तो जब ये चला गया, जो इंटेंसिटी था, जो एनर्जी था, जो लाउडनेस था बेटा ओरिजिनल साउंड में, क्या जो पर्सन्स यहां पर रिसीवर और सेंडर की काम कर रहा था, वो जो एको सुन पा रहे हैं, क्या वो, यदि एक ऑब्स्टेकल हमने बड़ा वाला यहां पर लेट सपोज कंसिडर कर लिए हैं, अब इस समय तो ये कम बैक इधर हो जाएगा, ये कम बैक इधर हो जाएगा। टेल मी किस कंडीशंस में आप परफेक्टली एको को सुन पाओगे? टेल मी। तो बच्चों इस केस में क्यों? क्योंकि इस केस में जितने भी वेव इससे स्ट्राइक हुआ, ऑल वेव क्या हो गया, सेम मीडियम में कम बैक हो गया। तो यहां इंटेंसिटी क्या होगा, एनर्जी जो होगा साउंड में वो ज्यादा होगा, लेकिन यहां पर कुछ ही वेव केवल उस मीडियम में आ पाया, तो एको क्लियरली हमें सुनाई नहीं पड़ेगा। यदि आपने हेलो बोले हैं, हो सकता है हेलो बस इतना ही सुनने को मिले, और इस केस में यदि आप हेलो बोले हैं तो हेलो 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 आपको ऐसे सुनने को मिलेगा। तो क्लियर है यहां तक एको पे कैसे ये साइज ऑफ ऑब्स्टेकल पे भी डिपेंड किया। Echoes can be produced if the size of obstacle reflecting the sound is quite large. यदि ऑब्स्टेकल की साइज हम बहुत बड़े ले ले बेटा, तो उस समय भी क्या होगा, हमारे पास एको प्रोड्यूस होगा, और उस समय और भी अच्छा होगा बेटा। क्यों? हमने बताया कि उस समय उसके पास इनफ स्पेस है सारे वेव को स्ट्राइक करने के लिए। क्लियर है?